नमस्कार दोस्तों, ऑनलाइन मेडिसिन रिव्यू चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आपको रिकोडेक्स डीएक्स सिरप के बारे में बताऊंगा। ये जो रिकोडेक्स डीएक्स सिरप मार्केट में आता है, ओकाट कंपनी का आता है। 100 ml का बॉटल का पैक रहता है। ये जो 100 ml का बॉटल का पैक मार्केट में आता है, इसकी कीमत रहती है 89 रुपीज़ एंड 93 पैसे, यानी 89 रुपये और 93 पैसे। तो पूरी जानकारी लेंगे, दवा क्या चीज़ के लिए चलती है, इसका यूज़ कैसा करना है, इसका इफेक्ट क्या है, इसका साइड इफेक्ट क्या है। सबसे पहले ये दवा डॉक्टर के सलाह के अनुसार डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन पे लेनी चाहिए। ये दवा आपके नज़दीकी केमिस्ट की दुकान में, मेडिकल स्टोर में आपको मिल जाएंगी। तो इसकी यूजेस के बारे में देखेंगे, क्या चीज़ के लिए चलती है। तो ये जो रिकोडेक्स डीएक्स सिरप मार्केट में आती है, मेनली यूजफुल इन द ट्रीटमेंट ऑफ द ड्राई कफ। दोस्तों, अगर आपको ड्राई कफ की शिकायत है, आपको खांसी की शिकायत है, तो उससे छुटकारा पाने के लिए दवा दी जाती है। It is used for the treatment of relief from cough due to throat irritation, sneezing and running nose। दोस्तों, अगर आपको खांसी की शिकायत है, टेम्पररी खांसी आ रही है, थ्रोट इरिटेशन की वजह से, सर्दी की वजह से, गले में खराश है, तो उससे छुटकारा पाने के लिए दवा दी जा सकती है। एक कफ सिरप है दोस्तों, ये एंटी एलर्जिक, एंटी टिश्यू फॉर ड्राई कफ। तो दोस्तों, बढ़िया कफ सिरप है। जिनको बार बार खांसी की शिकायत होती है, खांसी आती है, आप बहुत सारी दवाई यूज कर चुके हैं, लेकिन आपको खांसी को फर्क नहीं पड़ रहा है, तो आप ये दवा से आपकी खांसी क्लियर हो जाएगी। खांसी से आप छुटकारा पा सकते हैं। बहुत बढ़िया दवा है। इसके कंटेंट के बारे में देखेंगे, क्या कंटेंट कंपनी ने इसके अंदर डाले हैं। दोस्तों, इसके अंदर CPM एंड डेक्स्ट्रोमिथोफोन हाइड्रोक्लोराइड, दो कंटेंट से बनी दवा है। CPM एंड डेक्स्ट्रोमिथोफेन, बढ़िया कॉम्बिनेशन कंपनी ने किया है। इसके साइड इफेक्ट के बारे में देखेंगे, दवा से आपको क्या दुष्परिणाम हो सकते हैं। ये दवा की वजह से आपके पेट में गड़बड़ हो सकती है, स्टमच अपसेट हो सकता है, आपको इंडाइजेशन की शिकायत हो सकती है, पेट में गड़बड़ हो सकती है, आपको स्लीपीनेस आ सकता है। दोस्तों, ये दवा लेने के बाद आप ड्राइव ना करें। अगर आपको ड्राइव करना है तो ये दवा ना लें। और भी कुछ साइड इफेक्ट, रिएक्शन, एलर्जी आपको नजर आती है तो आपके नज़दीकी डॉक्टर से आप मुलाकात कर सकते हैं। इसके डोसेस के बारे में देखेंगे, कैसा लेना है। जनरली इसको 10 ml थ्राइस अ डे, दिन में से आप इसको 2 या 3 बार ले सकते हैं। डोसेस के लिए आप अपने डॉक्टर का भी सलाह ले सकते हैं। ऐसे ही आने वाले बहुत से प्रोडक्ट के बारे में मैं आपको जानकारी देते रहूँगा, इसलिए आप मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, प्लीज़ सब्सक्राइब माई चैनल। थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियो।